हेलो चमार जी, प्लीज पिक अप द कॉल। चमार जी, किसी ने आपको तहे दिल से याद किया है। आपकी फोन की रिंग बज रही चमार जी, कृपया अपना कॉल उठाइए और बात कर लीजिए। आपकी चाहने वाला का कॉल आया चमार जी। मिस्टर चमार, प्लीज पिक अप द कॉल। कोई आपको तहे दिल से याद किया है। आप जहाँ भी हैं कृपया अपना फोन उठाइए चमार जी। देख लीजिए कोई आपको तहे दिल से याद किया है। प्लीज पिक अप द कॉल चमार जी।